Okay, students, good morning to all of you. Good morning. Good morning. My name is Engineer Piyush Pandey. I am a motivational speaker, author, online story writer, super speaker finalist, and Guinness World Record breaker. Recently, I left my job as a placement officer of DDU University Gorakhpur. It was a contractual job. And I have approximately 10 years of corporate experience in Delhi NCR, approximately 5 years of academic experience. So today I am here to teach you something very important. So the topic is, you may note it down, interview skills and presentation skills. Interview skills and presentation skills. So first of all, we will cover interview skills. And in interview skills, I will also teach you how to make resume. What is the base of interview? Resume. Right? Yes. आपका resume में charts देखते हैं किसी भी interview के दौरान, resume में जो आपने लिखा रहता है उसके माध्यम से आपको समझते हैं और फिर आपसे question पूछना शुरू करते हैं। तो resume बनाते वक्त एक खास बात आपको ध्यान रखनी है कि you have to mention all your achievements. अपनी achievements क्या क्या की हैं अब तक student life में, वो सारी mention करनी है। resume writing का एक pattern होता है। सबसे top पे हम क्या लिखते हैं? Name, mail ID, contact number और address. Name, mail ID, contact number और एड्रेस। अब क्या है कि नेम आपने लिख दिया, मेल आईडी लिख दिया, कॉन्टेक्ट नंबर लिख दिया, एड्रेस लिख दिया, एड्रेस के साथ पिन कोड जरूर डालें, नेसेसरी है। और ईमेल आईडी के केस में अपनी ईमेल आईडी कभी ग्लोरीफाइंग नहीं बतानी चाहिए। यू नो, कई बार लोग लिखते हैं, सपोज इफ माय नेम इज पीयूष पांडे, सपोज माय नेम इज पीयूष पांडे, सपोज क्या है ही, माय नेम इज पीयूष पांडे, ओके, सो if I have to write my email, I will write piyushpandey@gmail.com. What if I write piyushpandeykatappa@gmail.com? Then piyushpandeybahubali@gmail.com. No, it is not good. Yes. And it doesn't look professional. तो corporate वाले के सामने जब आपका resume जाता है, तो it should look professional. Professional, sorry. So sometimes students write their email ID in this way. You have seen this thing, yeah? People write their emails like, yeah? So in professional world, we do not write our email unprofessionally. आपका नाम रमेश कुमार है, write down ramesh.kumar@gmail.com या rameshkumar@gmail.com, sufficient. तो आपने अपना नेम लिख दिया, ईमेल आईडी लिख दिया, कॉन्टेक्ट नंबर लिख दिया, प्लस जब आप एड्रेस लिखते हैं, that address should contain your pin code also. Please mention your pin code. Pin code क्यों? क्योंकि कई बार जब employees को hire कर लिया जाता है और वो काम करना शुरू कर देते हैं किसी संस्था में, उसके बाद background verifications वगैरह चलती है उस employees के। Background verification के लिए address verification चलती है। अब उस address को organization कैसे verify करेगी जिसका pin code ही नहीं? इसलिए जब भी आप address अपना लेंगे तो साथ में pin code जरूर डालें। ये हो गया आपका टॉप पे जो आपका रिज्यूम में होता है। उसके बाद सेकंड पॉइंट आता है करियर ऑब्जेक्टिव। करियर ऑब्जेक्टिव, करियर ऑब्जेक्टिव सेज दैट व्हाट यू एक्चुअली वांट टू बिकम। आप क्या बनना चाहते हैं, किस पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। सपोज सम सॉफ्टवेयर कंपनी इज कमिंग टू योर कॉलेज कैंपस टू हायर फ्रेशर। In your resume, you have mentioned, some of you will mention that I want to become a Java developer. Some of you will mention that I want to become a Linux developer. Yes. Some of you will mention that I want to go into the field of networking. Yes. So depending upon your own specific choice, you have to fill this column, career objective. Mera swayam ka uddeshya kya hai? Kya karna chahe? Then comes your educational qualification. In educational qualification, you should mention everything in a reverse chronological order. Do you know what is reverse chronological order? Yes, sir. Most of you might be doing this thing. Yes. किसी चीज़ जो सबसे latest है उसको सबसे पहले दिखाना। Yes. और उससे पहले फिर नीचे और उससे पहले फिर नीचे। यानी कि latest अगर आपने मान लीजिए BTech complete किया है, तो
फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल राइट दैट आई हैव कंप्लीटेड माय बीटेक इन दिस ईयर फ्रॉम दिस यूनिवर्सिटी। उसके बाद आप बारहवीं का बताएंगे, उसके बाद दसवीं का बताएंगे। ये आप नहीं करेंगे कि पहले आपने दसवीं बताया फिर बारहवीं और फिर डिग्री, जो लेटेस्ट अभी कंप्लीट हुआ है पहले वो, फिर बारहवीं, फिर दसवीं। कहां से किया और क्या परसेंटेज थी, कौन सी यूनिवर्सिटी थी, कौन सी परसेंटेज। सो दैट इज योर करियर ऑब्जेक्टिव। उसके बाद आपको लिखना, सॉरी दैट वाज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। सो यू हैव मेंशनड योर नेम, यू हैव मेंशनड योर करियर ऑब्जेक्टिव, देन यू हैव मेंशनड योर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। अब रिज्यूम दो तरह से बनते, पहला यह है कि आपने रिज्यूम बनाया, आप फ्रेशर हो, डिग्री कंप्लीट करके आप जस्ट जॉब सर्च कर रहे हो, नाम लिखा, करियर ऑब्जेक्टिव लिख दिया, एजुकेशन कहां से की वो लिख दिया, देन अपना होम एड्रेस लिख दिया, एंड दैट्स ऑल। अच्छा, अब कई बार लोग कंफ्यूज करते हैं, भाई फ्रेशर का रिज्यूम तो ऐसा ही बनेगा ना, लोग कहते हैं फ्रेशर का रिज्यूम तो ऐसा ही बनेगा। फ्रेशर ने भी देखा क्या है, दसवीं किया, बारहवीं किया, कहीं से पीजी किया, उसके बाद अब पहली नौकरी के लिए अप्लाई कर रहा है। और इसी को अगर किसी एक्सपीरियंस्ड आदमी के हिसाब से कंपेयर किया जाए तो एक्सपीरियंस्ड आदमी जो कहीं ना कहीं नौकरी पहले करके आया है वो अपने सारे एक्सपीरियंस डालेगा रिज्यूम में। yes, मैंने इस साल से इस साल तक यहाँ काम किया, इस साल से इस साल तक यहाँ काम किया, दो साल यहाँ किया, चार साल यहाँ किया, वो बताएगा। इसीलिए किसी एक्सपीरियंस्ड आदमी का रिज्यूम भरा भरा रहता है और फ्रेशर का रिज्यूम छोटा रहता है। अब हमारे मन में मानसिकता है कि फ्रेशर का रिज्यूम छोटा ही होना चाहिए क्योंकि फ्रेशर है, एक्सपीरियंस नहीं। लेकिन कॉर्पोरेट सेक्टर फ्रेशर्स को एक बड़े डिफरेंट एंगल से देखता है। तो क्या हुआ फ्रेशर, तो क्या हुआ अभी आप पढ़ रहे हैं, आप जो भी पढ़ रहे हैं वो इसीलिए पढ़ रहे हैं ना कि आगे कॉर्पोरेट ज्वाइन करने के लिए आप परफेक्ट रहे। तो अपने आप के अंदर एडिशनल कैपेबिलिटी डालने के लिए आप क्या कर रहे हैं अपनी स्टूडेंट लाइफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बहुत गलत धारणा है कि फ्रेशर का रिज्यूम छोटा होना चाहिए। फ्रेशर का रिज्यूम अच्छा खासा होना चाहिए, उसने अपने फ्रेशर स्टूडेंट लाइफ में क्या क्या अचीव किया है वो सारी अचीवमेंट्स उसमें मेंशन होनी चाहिए। अक्सर प्रोफेशनल कॉलेजेस में जहां आप पढ़ते हैं आपका सेमेस्टर ब्रेक भी होता है, ठीक है, आपकी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग्स भी होती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस आपको, सॉरी आपके इंस्टीट्यूशंस आपको इंडस्ट्रियल विजिट्स पे भी ले जाते हैं, राइट? यस। और बीच में जो आपको एक छुट्टी का पीरियड भी होता है आफ्टर सेमेस्टर ब्रेक, उसमें आप चाहे तो बहुत कुछ कर सकते हैं, राइट? आप चाहे तो सेमेस्टर ब्रेक पे कोई जावा, लिनक्स, सिस्टम प्रोग्रामिंग, कुछ इस तरह का कोर्स करके उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। तो जब भी खाली बैठे हो स्टूडेंट लाइफ में, इस तरह के कोर्सेज करके अपना समय यूटिलाइज करिए। दूसरी खास चीज, कभी हम इंटरनेट स्क्रॉल करते हैं फेसबुक वगैरह, तो उसके ऊपर कई बार लिखा क्या रहता है कि सम काइंड ऑफ फ्री ऑफ कॉस्ट वेबिनार इज गोइंग ऑन समवेयर एंड एवरीवन इज फ्री टू पार्टिसिपेट इन दोस वेबिनार्स एंड दे आल्सो गिव यू अ रजिस्ट्रेशन लिंक फॉर दैट। Right. So you just have to fill that registration link. आपका registration हो गया, आप webinar attend कीजिए। तो इस तरह की activities करने के लिए कोई बाहरी व्यक्ति आपको motivate नहीं करेगा। ये खुद से हमें देखना है कि मेरी field क्या है या मैं क्या बनना चाहता हूँ। अगर मैं भविष्य में Linux का expert बनना चाहता हूँ तो मेरी जिम्मेदारी है कि मैं चुन चुन के YouTube के माध्यम से, Facebook के माध्यम से, Google के माध्यम से ढूंढूं कि Linux related seminars, webinars कहाँ चल रहे हैं और मैं पार्टिसिपेट करूँ नॉलेज बढ़ाने। इस तरह से आपको अपना हर एक एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना, उससे आपका रिज्यूम भरा भरा लगेगा। स्टूडेंट तो है जो पढ़ाई कर रहा है, बीटेक, एमबीए, बीबीए, बीसीए तो कर ही रहा है, पर साथ साथ अपने प्रति इतना जागरूक है कि ये चीजें भी कर रहा है अपनी नॉलेज बढ़ाने। दूसरी खास चीज, अब जब भी आपके कॉलेजेस में कोई एक्स्ट्रा इवेंट होता है, फॉर एग्जाम्पल किसी गेस्ट प्रोफेसर को बाहर से बुला लिया कोई स्पीच देने के लिए, राइट? या कहीं आपको किसी इंडस्ट्रियल विजिट के लिए ले गए, तो उसे कभी मिस न करें। हर गेस्ट प्रोफेसर का लेक्चर अटेंड करें और इंडस्ट्रियल विजिट में तो खासतौर पे जाए ही जाए क्योंकि उससे आपका प्रैक्टिकल एक्सपोजर बढ़ता है, आपको नॉलेज मिलती है। और वो चीजें आप रिज्यूम में डालें कि आई हैव कंप्लीटेड इंडस्ट्रियल विजिट ऑफ दिस पर्टिकुलर इंडस्ट्री ऑन दिस पर्टिकुलर डे and this was what I came to know from there, right? तो ये सारा कुछ डाले, जब इतना भरा आपका resume रहेगा, and then you will take that resume in front of the HR will come to know that yes, this student is not only sincere towards his studies, this candidate
is also very, very sincere towards his own professional development, and he has done enough to ensure that he is professionally well built. This is the reputation of yours which gets developed in the mind of the HR when the HR is looking at your resume. So this is very important, right? So you have to prepare your resume in such a manner that it looks very, very significant to the HR. It looks very, very impressive to the HR. If the resume is not able to create impression, there is no meaning of making such a resume. So always remember that whenever you are preparing a resume, you have to mention these things. क्योंकि पढ़ना हमारी जिम्मेदारी है, knowledge हम gain कर रहे हैं अपने लिए, वो further industry वाले के वो काम आएगी वो knowledge, वो part different है, लेकिन industry वाले को मैं desired output तब दे पाऊंगा जब मैं खुद well skilled रहूंगा, right? अच्छा resume में एक last में एक section आता है references, सबसे last में हम लिखते हैं references. References का मतलब क्या? Right? आपने रेफरेंस का मतलब होता है कि आप उन लोगों का रेफरेंस दें कि यदि कंपनी अगर आपका बैकग्राउंड वेरिफिकेशन करवाए, जो कि हर ऑर्गेनाइजेशन करवाती है अपने फ्रेशर एम्प्लॉइज का, बैकग्राउंड वेरिफिकेशन के बिना वो लोग ज्वाइनिंग नहीं लेते. कॉर्पोरेट में क्या होता है कि एक बार आपकी ज्वाइनिंग हो गई, आपको अपने काम पे लगा दिया गया, उसके बाद बैकएंड में ऑर्गेनाइजेशन आपका बैकग्राउंड वेरिफिकेशन ले रही होती है. जो जो कॉन्टेक्ट आपने दिए रहते हैं, मैं यहाँ का रहने वाला हूँ, वहां से अप्रूव करते हैं, बाकी यहीं का है या नहीं, राइट? जो कॉलेजेस की डिटेल आपने दी होती है, वहां से अप्रूवल लेते हैं, बाकी यहाँ से डिग्री किया है कि नहीं, राइट? तो ये सब कुछ होता है बैकग्राउंड वेरिफिकेशन, ये चलता है. तो बैकग्राउंड वेरिफिकेशन में रेफरेंसेस मतलब उन क्रूशियल व्यक्तियों के नाम जो आपका अप्रोप्रिएट बैकग्राउंड वेरिफिकेशन दे सके. इसमें आप अपने किसी विश्वविद्यालय से पढ़े हैं तो वहां के किसी प्रोफेसर का नाम वगैरह दे सकते हैं, डिग्री दे सकते हैं. कहीं से आपने कोई ट्रेनिंग वगैरह की है, किसी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की है, उनका रेफरेंस दे सकते हैं. तो उससे क्या होता है, कॉर्पोरेट वाले इंश्योर्ड हो जाते हैं दैट वी आर हायरिंग अ जेन्युइन पर्सन, बट द पर्सन हुम वी आर हायरिंग इज नॉट अ फेक पर्सन, राइट? ये होता है. तो ये तरीका है रिज्यूम बनाना, समझ गए आप? ठीक है, अब ये तो हुआ रिज्यूम बनाने का. जी सर, व्हाट आर हॉबीज एंड इंटरेस्ट्स? हॉबीज एंड इंटरेस्ट्स, ओके, यू कैन आल्सो ऐड दैट, नो इशू. It should be related to our the career. Yes, yes, yes. Hobby, yes. I'm sorry, I forgot to mention this thing. Is it not? Hobby. Hobby is something that we love to do. And hobby is not just something that we love to do. It is something in which we are perfect. And that's the reason why it is our hobby. Hobby is something that we want to do repeatedly. Right? If playing cricket is my hobby, I will play cricket every day. If playing football is my hobby, I will play football every day. Because I love to do it. Something that I love to do it, that is my hobby. And once there is something which I love to do, it means I am perfect in that. Right? Yes, sir. More perfect you become in something, more you start loving that thing. Jitna perfect hote ho, utna aur acha lagta hai. Kisko aur karo. Hai na? शास्त्रीय संगीत में परफेक्ट हो, उसको लगता है कि मैं बस शास्त्रीय संगीत पर मैं गाता रहूं. कहीं कोई कॉन्फ्रेंस वॉन्फ्रेंस हो रहा है शास्त्रीय संगीत का, मैं जाके पार्टिसिपेट कर दूं. तो हॉबी मीन्स समथिंग दैट यू डू परफेक्ट. सो इन योर रिज्यूम व्हेन यू आर मेंशनिंग दैट माय हॉबी इज रीडिंग बुक्स एंड यू डोंट रीड एनी बुक, राइट? यस. सो द एचआर, what will be the first question if you are writing your hobby as I love to read books? The HR will say, okay, tell me the name of some famous authors whose books you have read. And when you go blank, he will come to me, ये तो झूठ लिखा है, तो गलत बता रहा है, मैं कुछ नहीं पढ़ा, झूठे बोला था, right? So in your hobby section, you have to mention that hobby in which you are perfect, so that when the HR is asking question related to that, you are able to answer that question, right? So hobby, yes. Sorry, ये section तो आप skip कर गया. Hobby में ये ध्यान देना है कि hobby में आपको ये बताना है. ये तो हो गया resume writing. अब resume लिखने के बाद next step क्या? Interview. Yes. Resume
रिज्यूम एचआर को दे दिया, अब एचआर इंटरव्यू लेता। इंटरव्यू बताने की जरूरत नहीं, आप सब जानते हैं एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके अंदर हायरिंग ऑर्गेनाइजेशन का एचआर आपका इंटरव्यू लेता है आपके कैलिबर के अकॉर्डिंग, आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग, और जिस प्रोफाइल के लिए वो हायर करने वाला होता है उसके लिए फिर आपको हायर करता है अगर आपको इंटरव्यू क्वालिफाई करता है। अब इन इंटरव्यूज में भी कई तरह की कैटेगरीज होती है। पहला होता है, आप नोट डाउन कर दीजिए बिकॉज आई हैव अ वेरी बैड हैंड राइटिंग, स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, स्ट्रक्चर्ड, आई एम सॉरी फॉर दैट लेडीज एंड जेंटलमैन, देन अनस्ट्रक्चर्ड, यू कैन राइट इट डाउन, अनस्ट्रक्चर्ड, देन वी हैव स्ट्रेस, देन वी हैव पैनल, एंड देन वी हैव बिहेवियरल, स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड, स्ट्रेस, पैनल एंड बिहेवियरल, वी आर हैविंग फाइव कैटेगरीज। ओके, आई विल ट्राई टू राइट इट डाउन इन अ मोर बेटर वे, एस टी आर यू सी टी यू आर ई डी, स्ट्रक्चर, देन कम्स अनस्ट्रक्चर्ड, एस टी आर यू सी टी यू, अनस्ट्रक्चर्ड, देन वी हैव स्ट्रेस, पैनल एंड बिहेवियरल। What is the meaning of structured interview? In a structured interview, what happens? The HR asks you questions related to the profile for which he is hiring. There is a particular profile. Suppose the HR is hiring for the position of Java developer. He will ask you questions only related to Java development. Nothing else. So in a structured interview, first thing the HR asks you question in reference to the profile for which the HR is hiring. Plus, the HR asks you question according to what you have mentioned in your resume. आपका resume उसके सामने है, तो आपके resume को देख रहा है, analyze कर रहा है. Plus, जिस profile के लिए hire किया जा रहा है, उसके संदर्भ में तो पूछ ही रहा है question. Resume में जो आपने लिखा है, उसके संदर्भ में भी पूछ रहा है. तो जो बात मैंने अभी बताई थी कि resume में वो चीजें खासतौर पे mention करें जिनमें आप perfect हैं, और जिन चीजों में आपको लगता है कि आप बहुत ज्यादा perfect नहीं है, या knowledge थोड़ी कम है, तो उन चीजों को मैं कहूंगा लिखना avoid, क्योंकि उसमें अगर सवाल पूछ लिया जाएगा आप फंस जाएंगे तो वो एक रिजेक्शन का पॉइंट हो जाता है। ठीक है, तो स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू में एचआर उम्मीद करता है कि हर क्वेश्चन का एप्रोप्रिएट बच्चा आंसर दे, और आंसर आप तब दे पाएंगे जब आप अपने सब्जेक्ट में परफेक्ट होंगे। तो ऐसे इंटरव्यूज को क्लियर करने का तरीका है सब्जेक्ट में परफेक्शन। दूसरा होता है अनस्ट्रक्चर्ड। अनस्ट्रक्चर्ड में क्या होता है कि एचआर एक फ्रेंडली एटमोसफेयर क्रिएट करने का प्रयास करता है और बहुत ज्यादा प्रोफाइल रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं पूछता। ही ट्राइज टू यू नो, ही ट्राइज टू मेक काइंड ऑफ कॉन्वर्सेशन विद यू, ही ट्राइज टू इन्वॉल्व यू इन अ कॉन्वर्सेशन, हमसे बात करे, अपने बारे में कहे, कुछ हमारी सुने, कुछ अपनी कहे, है ना, मन की बात। ओके, सो वो आपसे हो सकता है आउट ऑफ प्रोफाइल क्वेश्चंस भी पूछे। For example, you have, suppose you have written in your resume that suppose he asks you that who is your favorite actor. Okay, sir, my favorite actor is Akshay Kumar. Okay, your favorite actor is Akshay Kumar. I also know Akshay Kumar. He's my favorite too. Okay, what else? Let us talk about Akshay Kumar. So he will try to indulge you in something other than the profile for which he is hiring. Extra आपके बारे में जानकारी देने का प्रयास करेगा। So, कई बार ओवर एक्साइटमेंट में क्या होता है कि बच्चे ओवर बोल जाते हैं। जहां अक्षय कुमार कटरीना कैफ की बात शुरू हुई तो बच्चे ओके एचआर इज टॉकिंग लाइक दिस, आई विल आल्सो, बट इन दैट केस द एचआर कंफ्यूजेस यू, ही ट्राइज टू डेविएट यू फ्रॉम द एक्चुअल पाथ, ही ट्राइज टू डिस्ट्रैक्ट यू फ्रॉम द इंटरव्यू बाय आस्किंग अननेसेसरी थिंग्स व्हिच आर नॉट रिक्वायर्ड। So in unstructured interview, you need to be very, very conscious that you have to answer the questions of the HR in a professional manner. Do not get flattered. Be professional. वो unprofessional question भी पूछ रहा है, then also you will have to answer professionally. That's unstructured interview. Then comes stress. HR intentionally does something which creates stress in your mind. आपके माइंड के ऊपर कोई चीज स्ट्रेस क्रिएट करे, ऐसा एचआर सवाल आपसे पूछता है या ऐसा कुछ बिहेवियर रखता है एचआर। आई टेल यू, ये घटना मेरे साथ घटी थी। आई वाज वर्किंग इन दिल्ली एनसीआर इन एचसीएल एज नेटवर्क इंजीनियर,
And in some other organization, another interview was going on for a better salary profile. So I went over there. And the HR, what he did while taking my interview, he was talking to his girlfriend on phone, the HR. So, वो क्या करते थे? आते थे, थोड़ा सा मेरा इंटरव्यू लेते थे, अभी मैं उनको जवाब दे के आधा ही पहुंचा हूं, आधा ही जवाब दिया मैंने उनको, बीच में उठ गया, अब I just talk to you, okay, वहां के बात करके आए, फिर थोड़ी देर घूम के आए, फिर थोड़ा इंटरव्यू लिया, फिर बीच में उठ के चले गए. So I started thinking that this HR is not serious. And the HR is not hiring the candidates in a proper way. But when I completed my interview, then the HR told me that this is a kind of stress interview. We try to put stress on the mind of the candidates. How we put a stress? By such type of things. जो एक example मैंने अभी आपको दिया. दूसरा तरीका candidate के mind में stress डालने का. आपने किसी सवाल का जवाब दिया है, the HR says that no, this is wrong answer. आप गलत बता रहे. कुछ और है इसका. Up if you are not well educated, you are not having good knowledge of your core subjects, आप फंस जाओगे. आपके मन में विचार आ जाएगा शायद मैं कहीं गलत तो नहीं हूँ. लेकिन अगर आपको अपने सब्जेक्ट्स की परफेक्ट नॉलेज होगी, आप उसको काउंटर कर जाओ. अब बोले नो सर, आई थिंक दैट आई एम राइट एंड आई कैन गिव यू मोर एग्जांपल्स रिलेटेड टू दिस टू प्रूव दैट आई एम राइट. सो ये तरीका है एक स्ट्रेस डालने का, कैंडिडेट्स के जवाब के ऊपर बार बार काउंटर करना कि नहीं ये गलत है, ये तो आपने बोल दिया तो होता ही नहीं है, ये जो आपने कहा तो होता ही, जबकि होता है. बट द एचआर इज ट्राइंग टू पुट स्ट्रेस ऑन योर माइंड जस्ट टू सी दैट हाउ बैलेंस यू आर, जस्ट टू सी दैट हाउ कॉन्फिडेंट यू आर इन योर ओन सब्जेक्ट. बिकॉज इफ यू आर कॉन्फिडेंट यू विल नेवर गेट डिस्ट्रैक्टेड बाय एनीथिंग, वो कितना भी बोले. तो ये तरीका है कैंडिडेट के माइंड के ऊपर स्ट्रेस डालने का. ये एचआर करते हैं, अक्सर करते हैं, जस्ट टू सी द लेवल ऑफ योर कॉन्फिडेंस. देन पैनल, पैनल इंटरव्यू मतलब जिसमें या तो कैंडिडेट बहुत सारे होते हैं और एक एचआर होता है, या एचआर बहुत सारे होते हैं और एक कैंडिडेट होता है. कंपनीज में इस तरह के इंटरव्यूज भी ऑर्गेनाइज किए जाते हैं. तो पहला केस हम लेते हैं कि जब एचआर बहुत सारे हों और कैंडिडेट एक हो, तब क्या होता है? खूब सारे एचआर बैठे हुए हैं या कैंडिडेट बैठा है. अब एक एचआर ने क्वेश्चन पूछना शुरू किया, कैंडिडेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस पर्टिकुलर एचआर के साथ आई कॉन्टेक्ट मिलाए, प्लस बात करते करते बाकियों के साथ भी आई कॉन्टेक्ट मिलाए. ऐसा नहीं कि वो सवाल पूछ रहा है तो उसी को देखते हुए बात करना है, सवाल वो पूछ रहा है, सुन सारे रहे, वहां 10 लोग बैठे हैं और 10 की नजर आपके ऊपर है क्योंकि 10 एचआर अकेले कैंडिडेट का इंटरव्यू ले रहे हैं. तो ऐसी स्थिति में सभी के साथ आई कॉन्टेक्ट मिलाइए, तब सभी को लगेगा कि हाँ ये एक बराबर सबके ऊपर ध्यान दे, राइट. दूसरा केस, कैंडिडेट्स बहुत सारे हो लेकिन एचआर एक हो, एक एचआर कई कैंडिडेट्स का इंटरव्यू ले रहा है, उस केस में क्या होता है कि एचआर किसी का भी क्वेश्चन किसी को फॉरवर्ड कर सकता है. तो कैंडिडेट्स ये ना सोचें कि जब मुझसे सवाल पूछा जाएगा तभी मैं सीरियसनेस दिखाऊंगा, अभी तो दूसरे से पूछा जा रहा है. ऐसी विचारधारा ना रखें, क्योंकि अगर 5 बच्चे बैठे हैं, मैं एचआर हूं, मैं सवाल पूछ रहा हूं, मैंने इनसे पूछा, ये अभी जवाब दे ही रही है, मैंने इनको बीच में आधा काट दी, मैंने बोला आप रुक जाइए, अब इन्होंने बचाया उसको कंप्लीट आप करिए. इस तरह से एचआर करते हैं पैनल इंटरव्यू में, उस केस में जब अकेला एचआर हो और बहुत सारे बच्चे. तो अगर आप ये व्यक्ति उनकी बात को ध्यान से नहीं सुन रहे तो आगे बोल ही नहीं पाएंगे. इसका मतलब इंटरव्यू चल रहा है और आप ध्यान ही नहीं दे रहे हो, यही बैठे हो, ध्यान नहीं दे रहे हो क्या बोल रहे हैं, और आप ही के टॉपिक से रिलेटेड पूछ रहा है, तो एचआर इससे इरिटेट होता है. तो पैरेलल इंटरव्यू में 2 केस, पहला केस जब अकेला कैंडिडेट हो और खूब सारे एचआर हो, उस पर ध्यान रखना है कि व्हाइल आंसरिंग द क्वेश्चन यू हैव टू मेक आई कांटेक्ट विद एवरीवन सिटिंग इन द पैनल. दूसरा केस जब कैंडिडेट बहुत सारे हो, एक एचआर हो, वो एचआर किसी का भी क्वेश्चन किसी को डायरेक्ट कर सकता है, इसलिए ये विचारधारा ना रखी जाए कि जब मुझसे पूछा जाएगा तभी मैं कॉन्शियस हूं, राइट. और 5वां होता है बिहेवियरल. बिहेवियरल इंटरव्यू क्या होता है कि हाउ अ पर्सन एक्चुअली बिहेव्स इन अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ सिचुएशन. बाय दिस टाइप ऑफ इंटरव्यू द एचआर ट्राइज टू चेक द
that how you actually behave in real life situation. ये freshers और experienced candidates के लिए दो अलग अलग तरीके से होता है. पहला fresher के लिए, आप fresher HR आया campus placement के लिए. अब HR आपको कुछ real life की situations देगा कि चलो मैंने तुम्हें hire कर लिया. Suppose you are a Java developer, you are getting hired for the position of Java developer. अब आप बैठे हो इंटरव्यू में, डेफिनेटली जावा की आपको अच्छी नॉलेज है तभी आप बैठे, राइट? तो बिहेवियर में वो आपसे पूछेगा कि अच्छा ठीक है, मान लो इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, मैंने तो मैं ये टास्क दिया, उस वक्त ये दिक्कत आई, क्या करोगे? मेरे यहाँ जावा पे इस तरह से काम होता है, मान लो ये स्टेप ले रहे हो कोडिंग में, ये स्टेप ले रहे हो, और मेरे यहाँ अगर ये दिक्कत है, क्योंकि ये दिक्कत मेरी इंडस्ट्री में अक्सर आती है, अगर आगे तो तुम रिजोल्व कैसे करोगे? तो आपको उस एंगल से सोचना है और फिर जवाब दे, क्योंकि वो आपको रियलिस्टिक सिचुएशंस देंगे कि रियलिस्टिक सिचुएशन में ये हो सकता है, अगर ये हुआ तो तुम इसका काउंटर कैसे करोगे. तो इतनी नॉलेज आपके पास होनी चाहिए अपने सब्जेक्ट्स की कि ये रियल लाइफ सिचुएशंस के संदर्भ में पूछे गए सवालों का जवाब आप प्रॉपर्ली दे सके. ये उस पर निर्भर करता है कि आपकी नॉलेज का लेवल क्या है. अब दूसरा केस होता है बिहेवियरल का कि आप एक एक्सपीरियंस व्यक्ति हैं, दो चार कंपनीज में काम किए हो और दो चार कंपनीज में काम करके फिर किसी पांचवी कंपनी में इंटरव्यू दे रहे हैं. उस केस में वो आपसे आपके जो पिछले आपने प्रोजेक्ट्स हैंडल किए हैं डायरेक्टली उन्हीं से रिलेटेड सवाल पूछ सकता है. अच्छा, एज आई कैन सी इन योर रिज्यूम यू हैव वर्क फॉर दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट टर्मिनल 3. ओके, टेल मी व्हाट वर योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, व्हाट वर यू डूइंग ओवर देयर, वर यू अ टेक्निकल पर्सन और अ नॉन टेक्निकल पर्सन. If you are a technical person, or what type of software you are working, Java, Linux, multimedia, optical fiber, what was your core field? Okay, how you actually worked over there? Tell me your all the responsibilities that you handled over there. तो फिर आपको अपने experiences के अनुसार उसका जवाब कि आपने actually क्या किया. तो ये होता है structured, unstructured, stress, parallel, behavior, right? तो हमने क्या किया, हमने सीखा रिज्यूम कैसे बनाना है, फिर हमने सीखा कि इंटरव्यूज कैसे देने. एक लास्ट सेक्शन मैं आप लोगों को और बताऊंगा, उसके बाद हम क्वेश्चंस एंड आंसर्स रखेंगे, आपके सवाल मैं लूंगा और उन सवालों का जवाब मैं आपको दूंगा. किसी भी कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशन में आपने इंटरव्यू दिया, आप कहीं सेलेक्ट हो गए, सेलेक्शन के बाद अगर आप किसी पर्टिकुलर प्रोफाइल के ऊपर काम कर रहे हो तो सिर्फ उस प्रोफाइल से रिलेटेड जिम्मेदारियां नहीं होती. आखिर एम्प्लॉय की प्रमोशन कैसे होती है, एक जनरल संदर्भ लीजिए, एक एम्प्लॉय की प्रमोशन कैसे होती है. हम किसी पर्टिकुलर सैलरी पे अगर हायर किए जाते हैं तो सबसे पहली बात है कि हमें फ्रेशर लेवल सैलरी पे हायर किया जाएगा, क्योंकि हम फ्रेशर हैं. लेकिन एक फ्रेशर व्यक्ति हमेशा तो फ्रेशर रहता नहीं, एक्सपीरियंस गेन करता रहता है, आगे बढ़ता रहता है. कैसे वो आपको आगे बढ़ाएंगे, आपके अंदर क्या, कैसे आप मैनेजर को बताओगे? कॉर्पोरेट में तो इतने सारे लोग काम कर रहे हैं, अगर कोई इंजीनियर भी हायर करता है तो पूरी टीम हायर करता है, 17 इंजीनियर, 18 इंजीनियर, 30 इंजीनियर प्रोजेक्ट पे डाले हैं. सॉफ्टवेयर वाले हैं, जावा वासी के प्रोजेक्ट पे डाले हैं, 30 हायर करो, 60 हायर करो, उन 30 और 60 में आप खुद को एक्सेप्शनल कैसे बताओगे? कॉर्पोरेट सेक्टर में अपने आप को दिखाना पड़ता है, अपनी क्रेडिबिलिटी दिखानी पड़ती है, तब प्रमोशन मिलता है. प्राइवेट कॉर्पोरेट सेक्टर बहुत डिफरेंट है. प्रमोशन एंड इंक्रीमेंट इन सैलरी इज कंप्लीटली डिपेंडेंट अपॉन योर कैलिबर एंड नॉलेज. वो दिखाते कैसे, जब मौके मिलते हैं उस तरह के कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट में बॉस के सामने प्रेजेंटेशन देने का मौका मिले, कॉर्पोरेट की जो प्रॉब्लम्स हैं उससे रिलेटेड ग्रुप डिस्कशंस में पार्टिसिपेट करने का मौका, लोग आपका सजेशन लें. कुछ साल एज इंजीनियर काम किया, फिर आपके मैनेजर आपका सजेशन लें कि हाँ अब तो हो गया इतना टाइम यहाँ काम करते हुए, नाउ यू आर रेडी टू गिव योर ओन आइडियाज फॉर द बेटरमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. तो ऐसे आदमी ग्रो करता है, अपने आप को शो अप करता है, तब उसके सैलरी में इंक्रीमेंट लगता है, जब मैनेजर्स को एक्चुअली पता लगता है कि हाँ व्यक्ति में वाकई कैलिबर है. तो वो कैलिबर प्रेजेंटेशन स्किल्स के माध्यम से दिखा सकते, इसलिए कॉर्पोरेट में कभी प्रेजेंटेशन देने का मौका मिले, क्या टास्क किया प्रेजेंट करके बताओ, वो मौका कभी नहीं छोड़ना. और प्रेजेंटेशंस देते वक्त, प्रेजेंटेशंस हम देते कहते हैं, प्रेजेंटेशंस को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, इंट्रोडक्शन, मेन बॉडी और
कंक्लूजन, इंट्रोडक्शन, मेन बॉडी एंड कंक्लूजन. अब इंट्रोडक्शन क्या होता है, किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे अगर प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल हैव टू एक्सप्लेन इट टू एवरीवन दैट व्हाट इज दैट टॉपिक, बिकॉज एवरीवन सिटिंग इन द ऑडियंस माइट नॉट बी नोइंग अबाउट द टॉपिक. ऑडियंस में बैठा हर व्यक्ति उसको नहीं जानता, तो एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देना जरूरी है कि दिस इज द टॉपिक. सो यू गिव द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द टॉपिक. आफ्टर अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन यू एक्सप्लेन दैट टॉपिक इन अ मोर इलैबोरेट वे बाय द मोड ऑफ पावर पॉइंट, राइट, एंड देन यू गिव द कंक्लूजन. किसका निष्कर्ष क्या निकला, एंड आफ्टर कंक्लूजन द फोर्थ पॉइंट इज क्वेश्चन एंड आंसर, राइट, क्वेश्चन एंड आंसर सेशन. सो हाउ यू गिव इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में जैसा कि मैंने कहा आप वो बताएंगे जो कि एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है उस पर्टिकुलर टॉपिक का, जो कि ऑडियंस में बैठे हर व्यक्ति को प्रॉपरली समझ में आ जाए, भले वो व्यक्ति उसके बारे में पहले से जानता हो या ना जानता हो. इंट्रोडक्शन ऐसी रहे कि जो व्यक्ति अनरिलेटेड फील्ड का भी बैठा हुआ है तो उसको भी समझ में आ जाए, राइट. मेन बॉडी, मेन बॉडी में जब आप अपना पावर पॉइंट स्लाइड्स बनाते हैं तो उसमें कोशिश करनी चाहिए कि जो स्लाइड्स हैं वो ज्यादा ग्राफिकल फॉर्म में हो, उसके ऊपर बहुत ज्यादा कुछ लिखा ना हो, रिटन फॉर्म में कम ना हो, रिटन फॉर्म बहुत ज्यादा ना हो. सपोज इन योर पावर पॉइंट स्लाइड यू हैव मेंशन लार्ज नंबर ऑफ पॉइंट्स एंड देन यू आर एक्सप्लेनिंग द सेम पॉइंट्स टू द ऑडियंस, सो व्हाट ऑडियंस विल से, जो लिख ले बताओने तो बोला था तो अलग का. This is the first impression that comes in the mind of the audience, that the person is speaking the same thing that he has written in the slide. What different that person is telling? That person is just reading what the person has written on the slide. Likh rakha hai bade bade sentences, bas unko padh rahe. That is not the right way. So if you want to explain something by the PowerPoint, you just have to mention those things in bullet points. 1, 2, 3, that's all. Aur phir un bullet points ko aap apne shabdon mein explain. जब आप पॉइंट्स को अपने शब्दों में एक्सप्लेन करते हैं, दैट शोज द क्रेडिबिलिटी ऑफ अ प्रेजेंटर. तब ऑडियंस को लगता है कि प्रेजेंटर वॉकिंग नॉलेजेबल है, पॉइंट्स बनाया लेकिन पॉइंट्स को एक्सप्लेन अपने शब्दों में कर रहा है. दैट इज द राइट वे ऑफ गिविंग प्रेजेंटेशन. प्लस आप उसके अंदर ग्राफिक्स ऐड कर सकते हैं, वीडियोस ऐड कर सकते हैं. एक चीज और होती है जिसे हम कहते हैं प्रॉप. स्टीव जॉब्स का नाम किसने सुना है? सबने सुना है. स्टीव जॉब्स की प्रेजेंटेशंस कितने बच्चों ने देखी है यूट्यूब के ऊपर? कितने बच्चे यूट्यूब के ऊपर स्टीव जॉब्स को देखते हैं? एप्पल के फाउंडर थे. कुछ खास लगा उनकी प्रेजेंटेशंस? सर बहुत पहले थे. बहुत पहले देखते थे, ओके. उनके प्रेजेंटेशन में एक खास चीज ये होती है कि जिस पर्टिकुलर डिवाइस के बारे में वो प्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं वो पूरा का पूरा डिवाइस उठा के ले आते हैं. कभी नोट किया स्टीव जॉब्स की प्रेजेंटेशन? सपोज स्टीव जॉब्स इज explaining you something. It was the CEO of Apple. Suppose Apple has developed some kind of software or instrument or device. So what he does, he used to bring that device live in front of the audience. And when he was giving presentation, he was demonstrating that device. कि ये है, ऐसे काम करता है. तो ये तरीका है. It is called prop. The actual definition of prop is some working model of the concept which you are telling in the presentation. तो अगर आप मॉडल के फॉर्म में कुछ ला सके, या हम प्रॉप किसी पेन को एज अ प्रॉप यूज कर सकते हैं, डस्टर को एज अ प्रॉप यूज कर सकते हैं, जस्ट टू एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट विच यू आर एक्सप्लेनिंग इन द प्रेजेंटेशन. इफ इट रिक्वायर्स यू टू मेक यूज ऑफ डस्टर एज अ प्रॉप, यू कैन यूज इट. इफ इट रिक्वायर्स यू टू मेक द यूज ऑफ पेन एज अ प्रॉप, यू कैन यूज इट. सो प्रॉप इज समथिंग दैट इज इन फिजिकल फॉर्म एंड यू कैन शो इट टू द ऑडियंस टू मेक देयर अंडरस्टैंडिंग क्लियर. Right? That is the use of prop. And next part is conclusion. This is the main body. इसके अंदर आप अपना ये सब content डालते हो, props use करते हो, and then comes your conclusion. So what happens in conclusion? You have to tell that what is the whole crux of the presentation. The idea on which you are giving the presentation, what is the utilization of that idea for your viewers, for your listeners who are sitting in the auditorium. जो लोग वहाँ बैठ के आपको presentation सुन रहे हैं, उनके लिए कैसे वो useful है,
आपने प्रेजेंटेशन दिया, वो प्रेजेंटेशन किस प्रकार उनके लिए यूजफुल है, ये आप कंक्लूजन में बताते हो। और उसके बाद जब प्रेजेंटेशन ओवर हो गई तो आप ऑडियंस का क्वेश्चन एंड आंसर लेते हो। मैंने आपको बता दिया, अब आपको कोई डाउट है तो आप पूछें, अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। अब इस वाले सेशन में ऑडियंस अपनी इच्छा अनुसार आपसे सवाल पूछे। सपोज आपके कॉन्सेप्ट ऑडियंस को क्लियर नहीं है, वो पूछ लेंगे चलो ये नहीं आता बता दो, ये नहीं समझ में आया बता, राइट। कई बार ऐसा होता है कि ऑडियंस ने क्वेश्चन पूछा और प्रेजेंटर बता नहीं पाया, उस पॉइंट के लिए कंफ्यूज हो गया, तो आप बता नहीं पाओगे तो आपकी रेपुटेशन तो डाउन होगी। प्रेजेंटेशन देने के बाद भी ऑडियंस ने क्वेश्चन पूछा आप बता नहीं पा रहे, तो उस सिचुएशन से बचने के लिए क्या होता है कि आपको अपनी जो क्वेश्चन है वो ऑडियंस के किसी और मेंबर को डायरेक्ट कर सकते हैं। सपोज यू आस्क मी अ क्वेश्चन एंड व्हेन यू आस्क मी इमीडिएटली द आइडिया केम टू माय माइंड दैट आई विल नॉट बी एबल टू आंसर द क्वेश्चन, आई नो आई विल नॉट बी एबल टू आंसर, सो आई हर्ड योर क्वेश्चन, द आइडिया केम टू माय माइंड दैट ओके दिस इज समथिंग डिफरेंट, what I will say, very good question, what a lovely question, can I get anyone from the audience who can clarify the doubt of this individual? Yes. This is the right way of deviating the question to the audience, because when large number of people are sitting in the audience and the question has been asked related to the topic, definitely somebody is there who will be able to answer the question. So, mujhe nahi aaya hai, maine zahir nahi hone diya ki mujhe nahi aata. What a lovely question, what a beautiful person. Okay, can anyone clarify the doubt of this individual? This is the right way of handling the question. क्योंकि आप उस वक्त नहीं बता पाओगे तो आपकी बेइज्जती हो जाएगी। और ऐसी सिचुएशन इसलिए नहीं आती कि प्रेजेंटर को नॉलेज कम है, ये एक नॉर्मल ह्यूमन बिहेवियर है। कई बार आती हुई चीजें माइंड से स्किप कर जाती है अचानक, एक्सपीरियंस किया होगा लाइफ में, सब्जेक्ट में परफेक्ट है लेकिन एंड मौके एग्जामिनेशन देने नहीं किया क्या करें, लेकिन प्रेजेंटेशन में तो आपको अपनी रेपुटेशन बचानी है। तो ऐसा होता है कि जब वो क्वेश्चन डायरेक्ट किया जाता है, हल्के से आइडिया से वो प्रेजेंटर पकड़ लेता है कि हाँ अब मैं इसके बारे में एक्सप्लेन करूं, राइट। तो ये तरीका है ऐसे सिचुएशंस को हैंडल करने का जब आपको क्वेश्चंस पे आप स्टिक कर लें। दूसरी चीज, कई बार ऑडियंस बड़ा रूड बिहेव करती है, बड़ा रूड होती है, आपके आइडियाज उसको पसंद नहीं आते, आप जो कह रहे हो उससे वो कन्फर्म नहीं होते, तो ऐसे केस में उन ऑडियंस को भी हमें कन्विंस करना है। उन ऑडियंस को कन्विंस कैसे करते हैं, पहले उनसे पूछिए कि आपका डाउट क्या है, क्यों आपको ऐसा लग रहा है कि मेरा बताया गया कंसेप्ट गलत है। उसके बाद उनके हर डाउट को क्लियर कीजिए अपने नॉलेज बेस के ऊपर। रूट कस्टमर्स को, जो कस्टमर्स आपके आइडियाज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, ऐसे कस्टमर्स को अपना आइडिया एक्सेप्टेबल सिर्फ एक चीज से बनाया जा सकता है, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज के दम पर। जो टॉपिक आपने पढ़ा है अगर आपको उसकी कंप्लीट नॉलेज है और ऑडियंस कहीं उसको समझने में गड़बड़ कर रही है, तो आप कई सारे लाइव एग्जांपल्स देके उस आइडिया को एक्सप्लेन कर सकते हो, ऑडियंस का डाउट क्लियर कर सकते हो। तो ये तरीका है ऑडियंस को हैंडल करने का ड्यूरिंग प्रेजेंटेशन। मैंने बताया प्रेजेंटेशन कैसे देना है, देन प्रॉप्स का यूज, देन ऑडियंस। अब जहां हम ऑडियंस की बात कर ही रहे हैं थोड़ा सा इसको हम और इलैबोरेट करके देख लेते हैं कि ऑडियंस होती कितनी तरह की है, किस प्रकार के लोग आपकी ऑडियंस में बैठे रहते हैं, क्या उनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, किस प्रकार के लोग। ऑडियंस को चार कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, डायरेक्टर आप नोट डाउन कर सकते हैं, एनर्जाइजर, एफेबल और थिंकर। डायरेक्टर, एनर्जाइजर, एफेबल एंड थिंकर, चार तरह की ऑडियंस हमारे पास होती है। डायरेक्टर ऑडियंस वो होती है जो कि सिर्फ उस स्पेसिफिक पॉइंट को जानना चाहती है जिस विषय में आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं। ये वो ऑडियंस होती है जो उस टॉपिक की एक्सपर्ट होती है जिस टॉपिक में आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं। तो डेफिनेटली दे कैन आस्क क्वेश्चंस रिलेटेड टू योर टॉपिक, राइट। Okay, no issues, no problem, no problem. Shut up, no problem. Okay, so director audience are those audience who are expert in the topic in which you are giving the presentation. So to impress such type of audience,
You need to be highly knowledgeable about the topic in which you are giving the presentation. They can ask you any question. And they majorly want something which is beneficial for them. Corporate mein ho, boss baitha hai saamne presentation de rahe ho. Us presentation mein boss bas usi ke upar focus karega jo usko actually chahiye. Baki saari idhar udhar ki baaton ko wo kar dega. वो फोकस ही नहीं करता आपने एक्स्ट्रा क्या बताया, वो सिर्फ उसको देखता है कक्स कि क्या है इसमें मेरे लिए क्या बेनिफिशियल। देन कम्स एनर्जाइजर। एनर्जाइजर कैटेगरी में हाईली एक्साइटेड ऑडियंस आती है जो इस भावना से बैठी रहती है कि नॉट टुडे वी आर गोइंग टू लर्न समथिंग न्यू। और ऐसी ऑडियंस होती है कॉलेज के स्टूडेंट्स, स्कूल के स्टूडेंट्स, कि कहीं सेमिनार हो रहा है बाहर से कोई एक्सपर्ट आया हुआ देने के लिए, बड़े उत्साह के साथ सुनते हैं कि आज कुछ नया सीखने को मिलेगा, है ना, आज कुछ तूफानी करते हैं like that. So energizer audience are those audience who are sitting in the auditorium by the motive of gaining something new. They have this feeling that somebody has come to the auditorium to give the presentation. Yes, definitely he is going to share some new ideas with us, and we are ready to take those ideas. We are ready to understand those ideas. So badi utsukta ke saath baithte hain young age ke bacche, college age ke bacche. Third point, affable. Affable audience वो होती है जो कि presenter के प्रति बड़ा आदर भाव रखती और presenter को पूरा समय देती है। ऐसी audience के मन में विचार रहता है कि भाई presenter कुछ prepare करके आया होगा, कुछ पहले से carry करके आया होगा, so let me listen to this presenter carefully. Let me listen to this presenter with full concentration. I have full respect for this presentation and for this presenter and the content that he is presenting right now in front of me. So I will listen to him thoroughly and I will give him the necessary space that he requires. So the people who show such kind of attitude towards the presenter, they are called affable audience. And fourth category is the thinker audience. Thinker audience are those audience who are very, very knowledgeable about the topic that you are telling them. Director and thinker halka fulka similar hai, but in director category these are the audience who are knowledgeable but they are only focused on the true results. Iska nishkarsh kya nikla, actual result kya hai. For example, corporate bosses, corporate managers, you are given presentation, they are only focused on the main thing, what is the benefit of this presentation for my corporate organization. Director audience. Thinker audience, they are high level experts of this topic on which you are giving the presentation. बहुत ध्यान से सुनते हैं, बहुत बारीकी से सुनते हैं, जिस वक्त आप बोल रहे होते हो एक एक शब्द आपका ध्यान से सुनते हैं, बहुत शांति से बैठे रहते हैं, और जब सब कुछ सुन लेते हैं हल्का सा कहीं डाउट लगता है फिर उस पर क्वेश्चन करते हैं, ये आपने कैसे बोला, एक्सप्लेन करो, एग्जाम्पल देके एक्सप्लेन, because these are the people who are high level experts in the topic. So first of all, they will listen to your presentation very, very thoroughly. They will maintain the required silence during the presentation, but once you have finished the presentation, then they will ask you something which they don't think is right. Right? So these are the different categories of audience. I'm repeating once again: director, energizer, affable, and thinker. Right? Is it clear to you? Yes, sir. Okay. So that's all, students. That's all I wanted to tell you today. So if you have any query, you can ask me. Sir. Yes, please. Sir, like in real life questions, how much time you should take to answer the questions that's not related to our particular subject? During interviews? Yeah. If something is not related to your subject? Yeah, like some situational-based questions. Situation-based question. In most of the cases, the HRs ask question in reference to your qualification. In most of the cases, I have given so many interviews and I was working as placement officer also in DDU University. So I have seen these things very closely. So I can say that HRs very rarely they ask anything which is different from the profile. So like as you have mentioned in the behavioral interview, like there are some situation-based questions. So what we have to think when there is a situation-based question. Okay. They will give you situation in reference to your knowledge level, in reference to the profile for which they are hiring. They suppose they are hiring you as optical fiber engineer. Yeah.
The situation-based question they can ask, okay, my projects is based on optical fiber. So it is going on in Tamil Nadu. These are the conditions over there. These are the climatic conditions over there. And as you know, optical fiber is sometimes dependent upon climatic conditions, right? So they can ask you such questions. So those questions will not be absolutely irrelevant. They will be relevant to the profile for which they are hiring. Irrelevant to itna bhi kuch tha. Any other question, please? No, if you have any doubt, please keep asking. I have enough time. Come on, ladies and gentlemen. Girls? If you have any doubt, you can ask me. Sir, one moment. Yes, please. Sir, like in resume, some of people say that we should, if we are fresher, some of people say that we should mention a fake experience, I think. So, we can do that? No. Why fake experience? Background verification mein pakde ho to? Office se bahar jao? Aisa nahi, fake. There should be nothing fake. Aisa kaun bol raha hai? Kaun sa aisa mitra hai? Ye chhod do, dosti chhod do uski. Okay. Sir, I have seen somebody with it. No, it's nothing like that. See, there is nothing like fake experience. आप fresher हो, as a fresher आपने जो किया है वही डालना, और वो लोग भी आपको as a fresher समझते हैं, तो पहली बात तो ये कि salary जो देंगे definitely वो fresher level की देंगे, unnecessary डाल के कोई फायदा नहीं. दूसरा ये कि fake क्यों दिखाना को? It's very wrong. आपका behavioural skills count होती है, इसमें आप एक illogical person count हो जाते हो as a. शुरुआत में अगर ये सब करोगे तो फिर कौन सी ऑर्गेनाइजेशन आपको एक्सेप्ट करेगी इफ यू आर गिविंग अ फेक डेटा अबाउट योरसेल्फ. नो सर, सम पीपल सेड दैट यू शुड मेक अ फेक एक्सपीरियंस एंड फेक. नो, आई टोल्ड यू बी अवे फ्रॉम दोस पीपल, स्टे अवे फ्रॉम दोस पीपल हु आर गिविंग यू सच आइडियाज. आई हैव सीन द वीडियो ऑफ अ वेरी पॉपुलर यूट्यूबर. ओके, सम यूट्यूबर वाज सेइंग दैट यू शुड डू. नो, नॉट रिक्वायर्ड. सी, द बेस ऑफ इट इज यू आर अ फ्रेशर. Organization is hiring you depending upon your educational qualification. अभी industry देखी नहीं है, corporate देखा नहीं, वो आपको पहली बार ले रहे हैं corporate as a young employee. तो वो यही वो दिखा के क्या हो जाएगा, extra डाल के क्या हो जाएगा, क्या फायदा? Salary तो fresher वाली मिली, उससे ज़्यादा वो देंगे नहीं. कितना खुद को highlight करोगे? आपके नज़र fresher. Yes. ठीक है. और company कोई hire करती है तो उसका एक salary band होता है हर organization का. इसीलिए फ्रेशर्स के लिए स्पेसिफिक सैलरी बैंड है. आपने 2-3 इयर्स का एक्सपीरियंस गेन किया, उनकी सैलरी के स्पेसिफिक बैंड के अकॉर्डिंग बढ़ती है डिपेंडिंग अपॉन द नीड्स और डिपेंडिंग अपॉन द पॉलिसीज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. ये तो फेक मतलब नहीं है. अगर आप अपने आप को हाईलाइट करना ही चाहते हो तो जो टेक्निक मैंने बताई उस पर काम करना, कि जब भी कोई फ्री टाइम मिला, सेमेस्टर का ब्रेक मिला, डू सम कोर्स इन जावा, लिनक्स, सिस्टम प्रोग्रामिंग, पीएचपी, भरिए पढ़ाई, ऑप्शंस ही ऑप्शंस. सर, लाइक वी हैव लर्न समथिंग फ्रॉम अ वेबसाइट. Okay. There are some other websites like Great Learning. Yes. I have learned some of the things from there, and they also provide a certificate. Yes. So we should mention that they will definitely. They will verify the certificate. Yes, definitely. See, Great Learning is a online platform for learning new things. Yes. I'm a working professional. I also watch videos on Great Learning. I have also certificates of Great Learning. Yes. There are a large number of free of cost certification. You know, websites. Yes. Who are providing large number of courses. So those courses are very essential. Certificate is a different thing. Definitely, once you finish the profile, they will give. Once you finish the course, they will give you the certificate. Yes. But the significant part is the course. If the duration of the course is 2 hours, you must sit for 2 hours consistently and finish that course. उसमें बहुत अच्छे-अच्छे motivational speakers हैं, subject experts हैं जो आपको बताते हैं कि ये काम कैसे हो रहा है. Yes. है ना? तो हमारा पर्पस है उनको ध्यान से सुनना, वो नॉलेज गेन करना. वो भी जान रहा है कि सर्टिफिकेट ऑनलाइन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं, लेकिन मुद्दा ये है कि अगर आपने लिखा हुआ है कि प्रेजेंटेशन स्किल के ऊपर कोई सर्टिफिकेट दिया ग्रेट लर्निंग से, और एचआर इंटरव्यू में प्रेजेंटेशन स्किल्स के सवाल पूछ दिया, तो मुद्दा ये नहीं है कि कहाँ से किया, मुद्दा है सवाल का जवाब आना चाहिए. HRs think from a very different angle. You have done some kind of free course. Everybody knows that large number of platforms related to free courses are available today. But
if you are saying that I have done a free course on presentation, you must be good in presentation. Yes, if you have mentioned in your CV that I have done a free course on Java, you must know all the concepts of Java. ताकि जब वो पूछे तो जवाब हो आपके पास. ये सारा मुद्दा वही है कि एचआर के सवाल का जवाब परफेक्टली आना चाहिए. नॉलेज गेन करनी है कहीं से कहीं. और नो ओके एनी अदर क्वेश्चन सर. सम वेबसाइट मेंशन टू गेट लर्निंग फ्री कोर्सेस. दैट्स व्हाट आई जस्ट टोल्ड हिम. देयर आर लार्ज नंबर ऑफ वेबसाइट्स प्रोवाइडिंग कोर्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट. वी हैव गेट लर्निंग, we have Edison, we have Google Digital Garage, okay? Yes. So many other platforms are there. LinkedIn has also provided a platform. Yes. LinkedIn yes. Learning. Yes. That is also a free of cost certification program. So it is not important that from where you are doing those certifications. Important is whatever you are learning, you must have good knowledge of that. So that when the HR asks any question related to that, you are able to answer that question. Sara mudda knowledge ka hai. Kahin se karo, kahin se padho. ऑनलाइन पढ़ो, ऑफलाइन पढ़ो, जो पढ़ रहे हो उसका संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए. उसी के बेस पर हायरिंग होती है. एचआर और कुछ देखते हैं, उनको ये पता है हजार बच्चे हजार जगहों से कोर्सेज कर रहे हैं. व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ दैट कोर्स? आर यू रियली नॉलेजेबल और यू आर जस्ट डूइंग कोर्सेज? दैट्स द डिफरेंस. ओके एनी अदर क्वेश्चन सर? यस सर, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन आस्किंग एचआर इन द टॉपिक ऑफ हॉबीज. Topic of hobbies. Yes, sir. This type of question. Suppose the HR is asking. Okay. Suppose you have mentioned that playing cricket is my hobby. Yes, sir. Suppose in your CV you have mentioned playing cricket is my hobby. So the HR can ask, okay, who is the current captain of Indian cricket team? Okay. What is the difference between leg stump and off stump? They are the part of cricket. Yes, sir. What is LBW? Leg before cricket. Okay. What is the difference between the first empire and the third empire? So if you are really a cricket fan, you will be able to answer these questions. So see, the HR is hiring you for a different profile, for technical profile. But once you have mentioned your hobby is cricket, it means you are perfectly. So by asking question related to the hobby, the HR only wants to know that whatever you have written in the resume, whether it is perfect or imperfect. कि वैसे ही एचआर को इंप्रेस करने के लिए लिख दिया जी क्रिकेट आता है, वैसे ही एचआर को इंप्रेस करने के लिए लिख दिया जी कि जावा का प्रोग्रामिंग करते हैं बहुत बढ़िया, ये हॉबी है, प्रोग्रामिंग इज माय हॉबी. सर अगर मान लीजिए कुछ गलत वो रिज्यूम में मैंने लिख दिया एक्सपीरियंस वो हॉबीज के हॉबीज में, सपोज मैंने लिख दिया कि मुझे फुटबॉल पसंद है, तो अगर मुझे वो अच्छे पूरे कंप्लीट उसके बारे में नॉलेज नहीं है तो मैं उसके उस समय कैसा क्या आंसर दे सकता? मैंने वही बताया. देखिए जो हॉबी सेक्शन है मैंने सिर्फ ये बताया था कि हॉबीज जस्ट वो लिखे जो आती है, हालांकि एचआर उतना फोकस नहीं करते इसके ऊपर. मैंने बताया उनका मेन फोकस उस पर रहता है जिस प्रोफाइल पे हायर कर रहे हैं, उसी रिलेटेड क्वेश्चंस वो उनका मेन कंसर्न. वो क्या मतलब क्रिकेट खेलो, हॉकी खेलो या जो मुझे खेलो, नथिंग वो पूछते नहीं. एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज अगर कोई व्यक्ति कर रहा है तो उससे एचआर के माइंड पे ये इम्पैक्ट पड़ता है कि दिस पर्सन इज रियली वेरी वेरी हार्ड वर्किंग, वेरी वेरी एंथुसियास्टिक. ये व्यक्ति सिर्फ पढ़ाई में दिग्गज नहीं है बल्कि ही इज हैविंग एक्स्ट्रा नॉलेज ऑफ मेनी अदर थिंग्स. ये इम्प्रेशन पड़ता है आपका, सवाल उससे नहीं पूछे जाते. सर ये चीज हम वो रिज्यूम में मेंशन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में हम मेंशन कर सकते हैं. लेकिन क्योंकि आप लोग प्रोफेशनल्स हैं, आप लोग कल को आईटी फील्ड में जॉब करने वाले हैं, तो आप जैसे मैंने बताया कि उस तरह की एक्टिविटीज में आप कंसिस्टेंटली पार्टिसिपेट करते रहिए अपने स्कूल्स कॉलेजेस में, स्टूडेंट लाइफ में, और वही वही चीज़ हाईलाइट करते रहिए. देख सकते हॉबी इज दैट जस्ट कैजुअली पीपल राइट दिस इज माय हॉबी, विचार उतना ध्यान नहीं देते. ठीक है, कहीं पे पार्टिसिपेट किया दैट इज गुड, बट द मेजर फोकस ऑफ द एचआर इज ऑन द कोर कॉन्सेप्ट कि मैंने अगर इसको प्रोग्रामर के प्रोफाइल के लिए मैं इसको हायर कर रहा हूँ तो रिज्यूम में उससे रिलेटेड इसने क्या किया, मेजर फोकस उस पर रहता है, बाकी इधर. ओके एनी अदर क्वेश्चन? ओके स्टूडेंट्स, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. थैंक यू.